साहब को लाहौर में मैंने पाया कि वो जवानी को अपनी गालियां दे रहे थे मेरी जवानी कैसी तैसी करूं ये करूँ वो करूँ जवानी में तुमने क्यों ऐसा अपने को होश रहा था मैंने कहा जनाब जवानी को गालियां मत दीजिए जवानी इस्तेमाल करने वाले को कहिए खुद अपने को कहिए लिहाजा उसी वक्त मैंने इस उनके हरकत पर एक शेर कहा मेरा उर्दू शायरी देखिए जरा अये आलम शबाब तुझे क्यों बुरा कहूं अय आलम शबाब तुझे क्यों बुरा कहूँ मैं ही बुरा था वरना तेरा क्या कसूर था अरे आलम शबाब तुझे क्या बुरा कहूँ मैं ही बुरा था वरना तुझे क्या बुरा कहूँ मैं ही बुरा था वरना तेरा क्या कसूर था बहादारी शरीफ की हदीस है कि जो जवान अपनी जवानी को, को अल्लाह ताला की इबादत और तो फरमाबरदारी में इस्तेमाल कर ले हयामत के दिन उसको अर्श इलाही का साया मिलेगा अब आप बताइए ये भी तो जवानी है लेकिन जवानी को अल्लाह ताला की इबादत में इस्तेमाल करे तो अर्श का साया मिले और जवानी को तो गलत इस्तेमाल कर दे तो जाया बर्बाद हो जाएगी उसकी आदतें खराब हो जाएंगी सारी जिंदगी रोना पड़ेगा इसलिए मेरा शेर सुन लीजिए क्योंकि जवानी मिट्टी के खिलौनों में मशगूल होना चाहती है जब इंसान जवान होता है तो मिट्टी के खिलौने हसीन लड़के हसीन लड़कियों के चक्कर में शैतान में उतरा करता इसलिए मेरा शेर है किसी खाकी पे मत कर खाक अपनी जिंदगानी को किसी खाकी पे मत कर खाक अपनी जिंदगानी को जवानी कर फिदा उस पर की जिसने दी जवानी मिट्टी की औरत मिट्टी के लड़के जितने भी नमक और हुस्न वाले हैं इन पर अपनी जिंदगी को जाया मत करो ये मिट्टी मिट्टी में मिट्टी होने वाले हैं और तुम्हारी मिट्टी भी मिट्टी पर मिट्टी होकर मिट्टी क्यामत के दिन पेश होगी अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्म खाकी से सवाल करेगा कि तुमको जो मैंने जिस्म रूह दिया था तुमने इसको कहाँ इस्तेमाल किया जवानी कहाँ इस्तेमाल की तब पता चलेगा कि क्या जवाब है किसी खाती में मत कर खाक अपनी जिंदगानी को जवानी कर फिदा उस पर दी जिसने दी जवानी इलाहाबाद में मैं था उसी वक्त मेरा शेयर हुआ सम्भल कर रख कदम में दिल मैंने जब शाह गनी रहमत से सत्रह साल की उम्र में बैध की सत्रह साल की उम्र थी मेरी जवानी का आगाज था वो उस वक्त मैंने बैठ की बड़े जबरदस्त अजीम शान वली अल्लाह जिनको उम्मत समझती है और मैं भी समझता हूँ सम्भल कर रख कदम आ दिल बहारे खुशने फानी में संभल कर रख कदम आए दिल बहारे घुसने पानी में हजारों कश्तियों का खून है हजारों कश्तियों का खून है बहरे जवानी में जवानी के समंदर में कितनी जिंदगी जाया हो चुकी कश्तियां उल्टी पड़ी हुई और जिन्होंने जवानी को अल्लाह पर फिदा किया अल्लाह ने उस जवानी के बदले में बेशुमार आलम शबाब उन पर तारी किया बुढ़े जाहिर से हो गए बाल सफेद अंदर मस्तियां आलम शबाब तारी जितने ही अल्लाह वाला बुढ़्ढा होगा उसकी रूहानियत का नशा तेज होता चला जाए आप बताओ पुरानी शराब में नशा तेज हो जाता है या नहीं तो अल्लाह वालों के दिल में जो मोहब्बत आसमानी शराब का है आसमानी उस मोहब्बत का नशा तेज होता चला जाता है इसलिए बुढ्ढों को यह मत जो अल्लाह वाला अगर बुढा है तो समझ लो इससे बहुत तेज वाली मिलेगी पुरानी मिलेगी नशा उसका तेज होगा